ये जो कार है वॉक्सवैगन की विंटो है और इस गाड़ी के अंदर जो प्रॉब्लम है, इसका जो हीटर लाइट है वो कंटिन्यू ब्लिंक कर रही है और चेक लाइट भी इसके साथ आ रही है। जैसे कि देख सकते हैं इसके अंदर चेक लाइट ऑन है और हीटर लाइट जो है पंचानवे ब्लिंकिंग कर रही है। तो जब ये गाड़ी का हीटर लाइट ब्लिंक करता है इस गाड़ी का VW वगैरह का, तो इसके अंदर हीटर प्लग वगैरह या हीटर टाइमर का इशू नहीं रहता है। इसका हीटर प्लग बहुत कम ख़राब होता है, यानी 100 में एक 10% भी जल्दी इसका हीटर प्लग ख़राब नहीं होता है। अगर हीटर लाइट ब्लिंक करती है तो इस गाड़ी के अंदर ज़्यादातर जो प्रॉब्लम आता है या तो पिकअप का इशू रहता है, या तो गाड़ी मिसिंग करती है, या EGR वगैरह कुछ प्रॉब्लम रहता है। तो इसको सही तरीका यही है कि स्कैनिंग करके आप देखो क्या DTC ट्रबल कोड है। ये मैं आपको बाहर दिखाता हूँ। जैसा कि देख सकते ही ये जो कार है काफ़ी मिसिंग कर रही है। इसका जो इंजन पूरा हिल रहा है, ठीक है, पूरा मिसिंग है। देख सकते हो पूरा इंजन इसका जो हिल रहा है कहाँ का। हाँ, तो अब इसमें ऐसा लग रहा है कि कोई सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। चेक करते, तो पहले इसको स्कैनिंग कर लेते, देखते क्या DTC ट्रबल कोड इसके अंदर दिखा रहा है। इसके जो सिलेंडर से मिसिंग कर रहे हैं, शायद 1 नंबर या 4 नंबर कोई काम नहीं कर रहा होगा। तो वायर निकाल के भी एक एक चेक कर सकते हैं मैनुअली। पहले इसको स्कैनिंग करते, देखते क्या DTC ट्रबल कोड दिखा रहा है, उसके बाद चेक करते। इसमें पता चल जाएगा अगर कोई सिलेंडर काम नहीं कर रहा है तो इसमें देखते पहले कौन सा सिलेंडर काम नहीं कर रहा है, उसके बाद देखते। उसको स्कैनिंग कर लेते। लेजेंड टेक्नोलॉजी पे क्लिक करेंगे ये हो जाएगा, बट कभी कभी मॉडल ये रॉन्ग दिखाता है थोड़ा। तो इसमें तो 1982 दिखा रहा, बट गाड़ी 2017 की है, ठीक है। थोड़ा ये समटाइम नंबर बरोबर क्या बोलते रीड नहीं कर पाता, तो इसके लिए कुछ भी ऐसा लिखा जाता है, लेकिन फॉल्ट सही दिखाएगा। अब इसमें 1982 लिख के आ रहा है, 1982 लिख के आ रहा, बट गाड़ी 2017 की है। देखते इसमें क्या दिखा रहा है DTC ट्रबल कोड। हाँ, तो इसमें जो फॉल्ट, जैसा कि देख सकते हैं जो फॉल्ट दिखा रहा है, एक तो एयर फिल्टर का सेंसर निकला हुआ उसका दिखा रहा है, मास्टर फ्लू का, और 4 नंबर सिलेंडर इसका काम नहीं कर रहा है। जैसा कि देख सकते हैं इसका 4 नंबर सिलेंडर का दिखा रहा है, ठीक है। तो सिलेंडर चेक कर लेते उसमें करंट आ रहा है कि नहीं, मल्टीमीटर से या बल्ब लगा के चेक कर लेते पहले। सिलेंडर नंबर 4 इंजेक्टर सर्किट ओपन दिखा रहा है, ओपन नहीं लिखा, बट तो देखते इसको चेक करते इसमें करंट आ रहा है कि नहीं। रिकॉर्डिंग चालू है ना? ट्रेन ज़्यादा फेंक रहा है। स्टार्ट करो। ओके, बंद करो। नंबर फीड नहीं था ना, ऐसी गया उसका पार्ट भी तो नहीं मिल रहा ना, ऐसे में गया। इंजेक्टर खराब नहीं है, मुझे वो लग रहा है 4 नंबर इंजेक्टर शॉर्ट कर रहा है, क्योंकि जल गया था ना अंदर ट्रैक। स्टार्ट करो एक बार। स्टार्ट करो। नहीं है, कौन है वो? नहीं है, इसमें एक में भी करंट आ रहा है और 4 नंबर में भी करंट आ रहा है। 4 नंबर इंजेक्टर का फॉल्ट दिखा रहा था इसके अंदर में, तो 4 नंबर के इंजेक्टर में लगा तो कोडिंग करके दिखाता हूँ इसको आपको। इसको वोल्टेज मीटर से चेक करेंगे तो बेहतर रहता है भाई। समटाइम ऐसा रहता है कि हम लोग अगर इसको टेस्ट लैंप से चेक करने जाएंगे तो इससे मुड़ने का भी चांस रहता है, कभी कभी ऐसा केसेस भी आते हैं। राजा भाई को बोलोगे इंजेक्टर। तो अभी हम लोगों ने इंजेक्टर जो है इसका रिप्लेस कर दिया है। आपको इंजेक्टर दिखाता हूँ, ये इंजेक्टर चेंज कर दिया, इसको कोडिंग कर लेते। देख सकते हो ये इसका इंजेक्टर है, ठीक है, और ये इसमें नंबर जो दिखा रहा था ये नंबर देख सकते हो,
जो ऑलरेडी इसके ACM में जो सेव है, ठीक है, इसको अपने को चेंज करना पड़ेगा। बट बहुत बार ऐसा रहता है कि कोडिंग नहीं भी करेंगे तो भी चलता है, लेकिन कुछ गाड़ियों में ऐसा रहता है कि पिकअप का इशू आ जाता है या गाड़ी मिसिंग करने लगती है। कोडिंग कर देंगे तो अच्छा रहता है। कभी कभी ऐसा होता है गाड़ी चलती है 60-70 किलोमीटर या बाद में कुछ इशू आ जाता है, तो बेहतर यही है जब भी इंजेक्टर को रिप्लेस करो, कोडिंग करो तो अच्छा रहता है। गाड़ी नॉकिंग भी नहीं करती और पिकअप वगैरह भी सही रहता है उसमें। तो इसको ऑन कर लेते हैं और बाहर फिर नंबर चेक करते हैं इंजेक्टर का क्या है उस पर। इसकी फ़ोटो ले लेना या लिख के रख लेना, या इसके अंदर को बाहर भी ले जाके कर सकते हो, उसमें कुछ नहीं है। और इसमें 2-3 ऑप्शन से जा सकते हो आप। इंजन में जाके स्पेशल फंक्शन में भी जा सकते हो आप। जो रीसेट का ऑप्शन आता है वहाँ से भी जाके इसको कर सकते हो। जो स्पेशल फंक्शन का ऑप्शन आता है इंजेक्टर का, वहाँ से भी जाके कर सकते हो। डीजल इंजन स्पेशल फंक्शन में जाके चेक कर सकते हो आप। मतलब 2-3 ऑप्शन है, कहीं से भी जाओगे वहाँ तो हो जाता है ये। चार नंबर इंजेक्टर अपने को करना है, तो जैसा कि इसमें देख सकते हैं 4 नंबर ये इसका नंबर है, ये अपने को चेंज करना है। 93 पुराना है, तो अपने को नया, मतलब ये जो नया इंजेक्टर अभी चेंज किए वो नंबर इसमें डाल देंगे तो अच्छा रहेगा। मिसिंग वगैरह या पिकअप वगैरह का फिर इशू नहीं आएगा। ये इसका पुराना नंबर है, देख सकते हैं। ये जो इंजेक्टर चेंज किया यही नंबर है इसके अंदर। तो अभी नया नंबर डालने के लिए जो बाहर 4 नंबर पे लगा हुआ है इंजेक्टर, उसका नंबर अपने को इस पर इनपुट करना पड़ेगा, डालना पड़ेगा इसके ऊपर। ठीक है, तो इसका ये नंबर है, देख सकते हैं। जैसा कि इसका फ़ोटो ले लेते और फिर अंदर बैठ के आराम से करते, या बाहर भी कर सकते हो। 1-2 मिनट का काम रहता है ये, ठीक है। और इसको टैब को मैं स्क्रीनशॉट भी कर देता हूँ ताकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग में तो मतलब कैमरा हिले हिले, फिर बोलते हैं ना भाई कि कैमरा हिलता है। तो इसमें ये DTC अभी ट्रबल कोड आ रही है, एक बार फॉल्ट क्लियर कर लेते हैं इसका। ये भी सॉकेट वगैरह निकाले थे चारों इंजेक्टर का। नो फॉल्ट कोड दिखा रहा है, जैसा कि देख सकते हैं। पहले फॉल्ट 4 नंबर सिलेंडर का दिखा रहा था, ठीक है। खोल देना तो क्या फिट कर ले। तो अपने को इसमें चूज़ करना है स्पेशल फंक्शन। स्पेशल फंक्शन के बाद डीजल इंजन स्पेशल फंक्शन में जाना है। इंजेक्टर मैचिंग में क्लिक करना है। वापस करके दिखाता हूँ आपको, देख सकते हैं। ये 1 नंबर का डाटा है, 2 नंबर का। 1 बाय 1 करके इसको चेक कर सकते हैं, एक एक जो डाटा है इसमें ऑलरेडी। 1 मिनट, कम्युनिकेशन एरर हो गया, वापस करके दिखाता हूँ आपको। क्यों बन गया था यार? चालू रहने देना। देख सकते 2 नंबर में ये है। और 3 नंबर में ये डाटा है। ऐसा 1 बाय 1 एक एक करके आप चेक भी कर सकते हो कि मतलब जो इंजेक्टर इसमें लगा हुआ है सही है कि नहीं है। लाया, फोटो लिया ना उसका। उसको न्यू डेटा डाल लेते हैं।
और इसमें ज़ीरो नहीं आता, ठीक है। ये जो नंबर रहते हैं इसमें ज़ीरो लिखा हुआ नहीं रहता, अपने को लगाना पड़ता है ज़ीरो। कोई कोई गाड़ी में बहुत सी विंटो या पोलो वगैरह में ऐसा रहता है कि जो लास्ट का नंबर है ज़ीरो नहीं आता है, लेकिन अगर आपकी जो पुराना उस पर शो कर रहेगा अगर वो, तो आपको लगाना पड़ता है ज़ीरो, ठीक है। बस करके दिखाता हूँ, हुआ नहीं है। लाओ देना दे लगाया करो। जब ये होगा तो सक्सेस लिख के आएगा, नहीं तो नहीं लिख के आएगा, ठीक है। तो देख सकते हो एडॉप्शन सक्सेस लिख के आ रहा है। अगर ये रहता तो फेल्ड लिख के आता, एरर लिख के आता, ऐसा कुछ लिख के आता, लेकिन सक्सेस लिख के आ रहा है, मतलब हो गया ये। तो जब तक करेक्ट नंबर नहीं आएगा, एकदम करेक्ट जो इसका इनपुट है पिन और जो कोड है, ठीक है, जब तक सक्सेस लिख के नहीं आता है, या नहीं तो फेल लिख के आएगा या एरर लिख के आएगा, ऐसा कुछ लिख के आएगा, मिसमैच लिख के आएगा, ठीक है। तो जैसा कि देख सकते हैं अभी इसमें सक्सेस लिख के आ रहा है। तो ये तरीका है इसकी, ऐसा आप कर सकते हो इसको, तो इंजेक्टर कोडिंग। और देख सकते हैं अभी इसकी जो हीटर लाइट वो भी ब्लिंक नहीं कर रही है, मतलब हीटर लाइट नहीं आ रही, और चेक इंजन लाइट आ रहा है। फिल्टर का सॉकेट निकाला हम लोग ने एयरमास का, इसके लिए आ रहा है, इसको लगा लेते के बाद नहीं अभी उस दिन का। तो देख सकते हैं अभी गाड़ी के अंदर इसमें इंजन के अंदर कोई भी मिसिंग वगैरह नहीं है, ठीक है। ना नॉकिंग कर रहा है ना मिसिंग है, साइलेंट है, मतलब पहले का वैसा कुछ भी नहीं है, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। थैंक्स फॉर वॉचिंग। नहीं यार।